हेलो फ्रेंड्स, तो आ चुके हैं आज का शॉर्ट वीडियो लेकर दिनेश मोटर बाइक रिपेयर जो कि पड़ता है नेहरा हाट चौक पर। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको सब तरह का सर्विसिंग मिल जाएगा। यहाँ पे अपना बाइक आप रिपेयर कर सकते हैं, कोई भी बाइक हो चाहे स्कूटी हो, यहाँ पे रिपेयर कर सकते हैं, वॉश कर सकते हैं, फुल सर्विसिंग कर सकते हैं और पार्ट्स लोग भी आपको मिल जाएगा यहाँ पे। ठीक है, ऑल तरह का पार्ट्स आपको मिल जाएगा यहाँ पे। देखिए, ये हो गया पार्ट्स दुकान, ये हो गया आपका सर्विसिंग, यहाँ गैरेज हो गया। तो यहाँ पे आप सब तरह का मिल सकते हैं। तो आप यहाँ पे आके अपना सेवा का उपलब्ध कर सकते हैं, जो कि पड़ता है नेहरा हाट चौक दरभंगा। ये देखिए, दिनेश मोटर का नाम से है। यहाँ आइए, अपना बाइक रिपेयर कराइए।